क्या आपने कभी सोचा है कि विकास और विनाश के बीच की रेखा कितनी बारीक होती है? गुजरात में जब भूकंप आए थे और मेरी नानी ने ये खबर टीवी पे देखा तो बड़ी हैरान होकर बोली, भूकंप तो हमारे जमाने में भी आते थे लेकिन मरता कोई नहीं था। घर मिट्टी, घास फूस और लकड़ी के बने होते थे। अगर किसी भूकंप में वो घर गिर भी जाए तो सिर्फ छोटी मोटी चोटें ही जाती थी। लेकिन आज हम कंक्रीट, ग्लास, ईंट, सीमेंट इन सब की बनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में रहते हैं और हम अपने आप को इसमें सुरक्षित समझते हैं। लेकिन जब भूकंप आता है तो यही बिल्डिंग हमारी कब्र बन जाती है। अब सोचने वाली बात है कि जिसे हम विकास समझ रहे हैं, कहीं ये विनाश तो नहीं।